एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ वोल्केनो। एडवांटेज नंबर 1, वोल्केनिक पत्थरों और ऐश से लैंड की फर्टिलिटी बढ़ जाती है। एडवांटेज नंबर 2, वोल्केनो की वजह से टूरिस्ट अट्रैक्ट होते हैं और वहाँ की लोकल इकोनॉमी बढ़ती है। वोल्केनिक इरप्शन में जो जियोथर्मल एनर्जी रिलीज होती है उससे इलेक्ट्रिसिटी बनाई जा सकती है। जो हॉट लिक्विड पृथ्वी के नीचे रहता है उसे मैग्मा कहते हैं। मैग्मा वोल्केनिक इरप्शन में बाहर निकलता है तो उसे लावा कहते हैं। डिसएडवांटेज नंबर 1, वोल्केनिक इरप्शन के वक्त जीवित हानि हो सकती है। डिसएडवांटेज नंबर 2, वोल्केनिक इरप्शन में जब लावा बहता है उससे हैबिटेट और लैंडस्केप्स को नुकसान हो सकता है। डिसएडवांटेज नंबर 3, वोल्केनिक इरप्शन की वजह से इकोनॉमी लॉस भी हो सकता है। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।